हेलो फ्रेंड, मैं आपके लिए फिर से एक नई वीडियो लेकर आया हूँ। और अभी मैं आया हूँ कुज्जू से नया मोड़ बैटरी लगाने के लिए, जो कि एक एमरॉन का 100 एम्पियर का ब्लैक है, जो कि दिखने में साइज़ इसका छोटा है, पर ये हाईवे गाड़ी के लिए बहुत बढ़िया बैटरी है। और इसमें जो बैटरी पहले से लगा हुआ था, जो ख़राब हो चुका है, वो एक्साइड का ड्राइव है, जो कि 88 एम्पियर का था। उसी में मैं 100 एम्पियर का ब्लैक लगाने वाला हूँ। ऐसे ही वीडियो के लिए मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।